हेलो एंड वेलकम बैक गाइज। आज की इस वाली वीडियो होने वाली है बहुत आज, क्योंकि मैं दोबारा से खेलने जा रहा हूँ चिकन गन। तो आज कुछ अलग होने वाला है। जो होने वाला है कि यार गेम ही ख़त्म हो गया। ओके, गेम फिर से शुरू हो गया। आज होने वाला है गाइज पीवीपी। तो ये गया एंड ये गया भाई। ओपी खेल रहा हूँ अभी तो मैं। सो लेट्स बिगिन। इसने मुझे मारा भाई साहब। बढ़िया से कहाँ से आ रहा है भाई? भाई देखा उसे कैसा दिख रहा था भाई साहब। अभी तो मैं 20 है। ओके, आगे बढ़ते हैं भाई। ये देख भाई गया। ओके, तो थोड़ा सा अपनी और पावर दिखाते हुए ये वाले गन के साथ भी लड़ते हैं हम लोग। भाई रूडी तो गया भाई। रूडी बहुत बहुत ओपी नहीं है ये। हम लोग बहुत ओपी है भाई। एंड गाइस, जब तक मैं खेल रहा हूँ तब तक मैं आपको बता देता हूँ वी हैव सो क्लोज टू 100 सब्स एंड थैंक यू फॉर 90 हो चुके हैं। 90 सो वेरी ओपी भाई। थैंक यू यार, क्या बात करते हो भाई। एक दिन में इतने इतने सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं भाई। मज़ा आ गया भाई, सच पूछो तो मज़ा आ गया भाई। इसको कूटो भाई, हम ही लोग नंबर 1 पे हैं। एंड भाई साहब ये मैच के बाद तो वीडियो एंड होने वाली है। एंड भाई कितने बंदे भाई यहीं पे सब आ गए क्या? भाई क्या मुझे मार दिया? ओके ओके ओके, नहीं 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 नहीं, तुझसे तो मैं नहीं मरने वाला। ओके, अब अपना रियल पावर निकालना चाहिए। वो फेक गन से मैं नहीं लड़ने वाला। ओके, इसको कूटो कूटो यार, मार दिया। ओके कोई बात नहीं, यहीं स्पॉन हुए हैं। अबे कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है टोपी वाले आदमी? भाई सबको मार दिया। अबे आई एम प्रो ब्रो, मार दिया भाई। ओके फिर से आ गया मैं। यहाँ पे कोई तो बंदा दिखा था। ओके लेट्स गो। हाँ ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा कोको भाई। भाई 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 इतना खतरनाक बनो हम मेरे सामने। ओके कैसे हो भाई, कैसे हो भाई, कैसे हो चौधरी से? मार दिया। पीछे से धप्पा करने में भाई जो मज़ा आता है ना। और अगर बंदा एक ही निशाने पे हो, अगर भाई कहाँ से मार रहा है भाई, कहाँ से गजब बेच दिए भाई, एकदम ओपी भाई। ये मेरे सर के ऊपर गिर रहा है चौधरी से अन्या से। ये देखो इन लोगों को भाई, ये क्या पकड़ लिया? इन लोगों को शर्म नहीं है। ये देखो प्रो के सामने ऐसे। कोई बात नहीं गई, अभी 200 स्कोर होने वाला है। एक बंदा और मिल जाए बस, एक बंदा। ये गया 200। लेट्स गो। चिकन बम में सको तो चिकन बम से उड़ाऊंगा। ये देखो नकली वॉल होता है, ये सीक्रेट अगर तुम्हें पता था तो सब्सक्राइब करो, अगर नहीं पता था तो देखो ये वॉल ना नकली होता है, ठीक है, चिकन गन में। कि भाई सारे रास्ते बंद है क्या? भाई मेरा पूरा जेट पैक ख़त्म हो गया इन लोगों के चक्कर में। भाई कार स्पॉन कर रहा है। पीवीपी में कार कौन स्पॉन करते भाई? जल्दी बता। है अच्छा तुम लोग भी खेला करो यार, जल्दी से इंस्टॉल कर लो चिकन गन को। लिंक मैं नहीं दे सकता क्योंकि कमेंट में तुम लोग कमेंट करते हो, किसी मैं अपने आप को पिन नहीं कर सकता। ठीक है ना, तुम लोग बहुत अच्छा अच्छा कमेंट करते हो तो मुझे तुम्हें पिन करना पड़ता है, तो मैं तो नहीं दे सकता लिंक भाई। 30 सेकंड बाकी। नहीं यार मुझे थोड़ा और वीडियो बनाना था भाई से, बढ़िया से भाई से। अरे भाई कौन मार दिया मुझे? लेट्स गो गया भाई, मैं जीत गया भाई। भाई 320 ओपी भाई, मज़ा आ गया भाई। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वन के लिए। और मैं 337 लेवल में पहुंच गया एंड मेरा नाम आर्यन ही है। कभी खेलो तो यार मिला करो यार, लिख दिया करो आई एम योर सब्सक्राइबर, या कुछ भी लिख सकते हो। 1389 रुपीज़, वेरी ओपी। तो हम लोग का नेक्स्ट गेम गॉड स्नाइपर होगा इस गेम का। सो मिलते हैं नेक्स्ट वन के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।